बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाइयों। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है जहाँ रहें खुश रहें, बात रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। आमीन सुमा आमीन। आज हम भुना हुआ मटन बनाएंगे, बहुत मज़े का, और बहुत ही घर के मसालों में सादा मसाले डालकर हम इसे तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने 1.5 किलो मटन ले लिया है, और ये जो है ना दस्ती का गोश्त है। तो यहाँ देखें, इसकी बोटियाँ कुछ छोटी कुछ बड़ी हैं। तो इस तरह हमने बोटियाँ करवा ली हैं इसकी ज़बरदस्त सी। तो इसको धो भी लिया, अच्छी तरह से वाश कर लिया हमने। अब हम क्या करेंगे, हम इसे बहुत ही मज़े का और सादा सा घर में जो मसाला जात पड़े हुए हैं उसी से हम इसे बहुत अच्छी तरह से तैयार करेंगे। ये इतना ज़बरदस्त और मज़ेदार बनेगा भुना हुआ हमारा गोश्त कि इंशाल्लाह उँगलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। चैनल पर आते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, वीडियो को फुल वॉच किया करें। इससे आपको मालूमात मिलेगी कि हमने कौन सी चीज़ कितनी मिकदार में और कब डाली है। तो ये बहुत मज़े का बनने वाला है। चलें शुरू करते हैं। अब सबसे पहले मैं क्या करूँगी, हम सबसे पहले अपना ऑयल गरम करेंगे और उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। तो जो मैंने बना लिया आगे वीडियो में दिखाती हूँ। यहाँ देखिए जी, और हमने कढ़ाई ऊपर चढ़ा ली है, खुला बर्तन लेना है आपने एक, और इसमें हम लहसुन अदरक का पेस्ट एक एक खाने का चम्मच हम लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। और फिर इसकी थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। इसको ब्राउन नहीं करना, ब्राउन से इसकी खुशबू और हो जाएगी, वो नहीं करना हमने, बस इसका कलर हल्का सा चेंज करना है। तो हल्का सा कलर चेंज हो चुका है, यहाँ वहाँ पर हम मटन डाल देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब इसको थोड़ा सा हम रोस्ट कर लेंगे। इसका हल्का सा कलर चेंज होगा तो फिर हम इसके अंदर अपने मसाला जातो हैं वो डालेंगे। और मैं आपको सारी चीज़ें अलग-अलग और बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगी। बहुत मज़े का बनता है, बहुत ही यम्मी बनता है। और मटन किसे नहीं पसंद। तो भुना हुआ मटन बनाएंगे आज, बहुत मज़े का, तो बहुत टेस्टफुल। तो यहाँ मैंने इसकी बुनाई कर ली है जी। अब इसके अंदर हमारा टाइम आ गया है मसाला जार डालने का। तो ये भून चुका है, आप देख सकते हैं इसका ऑयल निकला है या बाहर, देख सकते हैं कितना साफ़ और क्लीन है। तो टमाटर, प्याज और सब्ज़ मिर्चें चॉप करके डाल देंगे। और प्याज मैंने तकरीबन 2 से 3 बड़े साइज़ के प्याज लिए थे, 3-4 टमाटर लिए हैं, और सब्ज़ मिर्चें 6 से 7 अदद सब्ज़ मिर्चें हैं। तो यहाँ सुरख मिर्च, नमक, हल्दी, काली मिर्च, खुश्क धनिया और ज़ीरा है। सुरख मिर्च नमक जो है ना, एक एक बड़े खाने का चम्मच है। हल्दी एक बड़े खाने का चम्मच हाफ़। और खुश्क धनिया और जो काली मिर्च और ज़ीरा है वो है जी छोटे खाने का चम्मच, एक एक मैंने डाल दिया है इसके अंदर। और इसके साथ ही हम इसकी अच्छी से बुनाई कर लेंगे। आपको बहुत अच्छी तरह से भूनना है कि इसका ऑयल सेपरेट हो जाए। फिर हम इसके बाकी के स्टेप आपको बताएंगे। यहाँ भूनते भूनते इसका कलर देख लें, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इसकी अच्छी से बुनाई हमने कर ली है, बहुत ज़बरदस्त बुनाई हुई है। अब हम इस पॉइंट पे इसके अंदर डालेंगे जी पानी। और पानी में उतना ही डालना है कि जितना ये हमारा अच्छी तरह से गल जाए। 2 से 2.5 गिलास मैं इसके अंदर पानी डाल दूँगी। और फिर हम इसे दम वाले फ्लेम पर रख देंगे। आप चाहें तो अगर जल्दी करना चाहते हैं तो आप इसे इसी टाइम प्रेशर के अंदर डाल के 10 से 15 मिनट के लिए वेट लगवा लें। नहीं तो 30 मिनट के लिए दम वाले फ्लेम पर इसको छोड़ दें। तो इंशाल्लाह ये बहुत अच्छी तरह से स्टीम हो जाएगा, गल जाएगा, और बहुत अच्छी तरह से मसाला दरमियान में 1-2 मरतबा आप चम्मच ज़रूर चला लीजिएगा। और इससे आपको ना के नीचे हलन ना लगे और मसाला भी अच्छी तरह से भुना जाए। ठीक है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ देखें मैंने 1 से 2 मरतबा चेक कर लिया था, अभी हल्का सा पानी है, लेकिन आप देखें कितना मसाला इसका अंदर तक पक चुका है। मसाला कहीं भी टमाटर, प्याज, लहसुन कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, बहुत मज़े का। तो 5 मिनट और बनाई करेंगे। 5 मिनट बनाई करने के बाद हम हमारा खाना तैयार हो चुका है, भुना हुआ मटन। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह भुना हुआ मटन तैयार हो चुका है। अब इसके अंदर इसके गार्निश के लिए मैं अदरक डालूँगी। सबसे पहले हम गरम मसाला डालेंगे, होममेड गरम मसाला है, 1 चम्मच आपने डालना है। और फिर थोड़ा सा मिक्स कर लेना। फिर इसमें सब्ज़ मिर्चें, 2-3 सब्ज़ मिर्चें ले लें, धनिया ले लें, अदरक ले लें और इसके स्लाइस कर लें। तो यहाँ अब गार्निश के लिए ये डाल दिया। अल्हम्दुलिल्लाह जी माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। नज़े बात से अल्लाह पाक आमीन। तो यहाँ जी माशाल्लाह हमारा मटन जो है ना वो तैयार हो चुका है, और बहुत मज़े का बना हुआ है, भुना हुआ मटन है, बहुत ही टेस्टफुल है। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आने वाला है। अगर आपके घर आ रहे हैं मेहमान तो दावत में भी ये रख सकते हैं। बहुत मज़े का अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत टेस्टफुल है। तो और मैंने कोई एक्स्ट्रा मसाला नहीं डाला, बहुत ही सिंपल मसाले डाल के मैंने इसको तैयार किया है। और ये बहुत मज़े का लगता है, और गर्मी है तो इसमें ज़्यादा स्पाइसेस नहीं खाएँगे तो बेहतर ही होगा। बहुत ज़बरदस्त बना है।
वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्त अजीज़ रिश्तेदारों के साथ लाजमी शेयर किया करें, और बेल के लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है, बेल के बटन को ऑल पर सेट करना है, इससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तो आपने क्या करना है, सपोर्ट करना है जी, प्यारा सा कमेंट करना है वीडियो पसंद आए, और दुआ में याद रखना है। नई वीडियो के साथ फिर हाज़िर होगी आप नए अंदाज़ के साथ और एक सिंपल सी रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।